Hello students, welcome to BBVN online classes, and in our this video session we will start reading the second book that is in our course book, and its name is A Pact with the Sun. It is for class 6, and if I talk about the contents that we have, so in this book we have 10 chapters. Mainly it is a story book, so it is going to be a wonderful ride through the book as we are going to learn with amazement and entertainment also, as we all love stories. So the first chapter name is A Tale of Two Birds. It is a story of two birds, as the title also defined us, but how one is known by the company and how the birds were brought up in different environments, and we will get to know that how their behavior and personality was shaped according to their company. So choosing the right friends have a great impact on one's life. So it is a very much known fact that company जो है वो हमेशा क्या होनी चाहिए, बहुत ही अच्छी होनी चाहिए, अच्छे लोगों के साथ में हमें उठना बैठना चाहिए. वाई सो? बिकॉज जिस तरीके से उनका बिहेवियर रहता है वही हमारी बिहेवियर और पर्सनालिटी में भी शो होता है. सो अ मदर बर्ड एंड टू यंग वंस लिव्ड इन अ फॉरेस्ट. एक माँ और उसके दो छोटे छोटे से बच्चे एक फॉरेस्ट में रहते थे. The mother was killed in a storm and the young birds were separated from each other. एक बहुत बड़ा तूफान आता है और माँ की डेथ हो जाती है, और वो दोनों बच्चे भी आपस में क्या होते हैं, बिछड़ जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं. Each found a different home. और दोनों को क्या मिलता है, एक अलग घर मिलता है. सो किस तरीके से उनके लाइफ में चेंज आता है, किस तरीके का उनको घर मिलता है, किस तरीके से अपनी माँ के सेपरेट होने के बाद में वो बढ़ते हैं, अपनी लाइफ को जीते हैं, वो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे. There once lived a bird and her two newborn babies in a forest. एक बार की बात है, एक जंगल में दो बेबीज़ के साथ में एक जो मदर बर्ड है वो रहती थी. They had a nest in a tall shady tree, and there the mother bird took care of her little ones day and night. So they had a nest. उनके पास में क्या था, एक घोंसला था. जैसे कि चिड़िया कहाँ पे रहती है, घोंसले में, जो कि किस तरीके के ट्री पर था, शेडी, यानी कि वो लीव्स से भरा हुआ था, एंड टॉल, और बहुत ही ऊंचा था. एंड वहाँ पर उनकी जो मदर बर्ड है टू केयर, वो क्या करती थी, देखभाल करती थी. किसकी? अपने छोटे छोटे दो बच्चों की. डे एंड नाइट मतलब दिन और रात. वन डे देर वॉज अ बिग स्टॉर्म. लेकिन एक दिन जिस फॉरेस्ट में वो रहते थे उसमें एक बहुत बड़ा तूफान आया. देर वॉज थंडर, लाइटनिंग एंड रेन. क्या हुआ? जब तूफान आता है तो बिजली कड़कती है, ठीक है, तेज़ हवाएं चलती हैं और तेज़ बारिश आती है. एंड द विंड ब्लू डाउन मैनी ट्रीज. और हवा की वजह से, उस तूफान की वजह से बहुत सारे पेड़ जो थे वो नीचे गिर गए. ब्लो डाउन का मतलब हवा के झोंकों की वजह से वो पेड़ जो हैं वो नीचे गिर गए. द टॉल ट्री इन विच द बर्ड्स लिव ऑल्सो केम डाउन. वो ऊंचा ट्री जहाँ पर वो बच्चे अपनी माँ के साथ में रहते थे वो भी क्या हुआ, नीचे गिर पड़ा. The tall tree in which the birds live also came down. A big heavy branch hit the nest. एक बड़ी सी जो ब्रांच थी, शाखा थी पेड़ की, उसने क्या किया, उस नेस्ट को हिट किया, यानी वो उससे टकराई. And killed the bird. और उसने उस बर्ड को मार डाला. Fortunately for the baby birds, the strong wind blew them away to the other side of the forest. मदर बर्ड जो है उसकी डेथ हो चुकी है, और स्ट्रॉन्ग विंड जो है वो उड़ा कर ले गई, ब्लू दैम अवे, दूर उड़ा कर ले गई, टू द अदर साइड ऑफ द फॉरेस्ट, जहाँ पर वो रहते थे उसके जो दूसरी साइड थी वहाँ पर. One of them came down near a cave where a gang of robbers lived.
और उन दोनों में से एक पक्षी जो है, एक बेबी बर्ड जो था, वो कहाँ पर आके गिरा? एक केव के पास में, जहाँ पे कौन रहते थे? चोरों का एक पूरा गैंग रहता था। द अदर लैंडेड आउटसाइड अ ऋषिज आश्रम अ लिटिल डिस्टेंस अवे। और दूसरा जो है वो ऋषि के आश्रम के पास में थोड़ी दूर पर जाकर लैंड हुआ। ओके, सो यहाँ पर हमें बता दिया गया है कि मदर बर्ड जो है उसकी डेथ हो चुकी है और दोनों बेबी सेपरेट हो चुके हैं। एक जो है वो रॉबर्स की केव के पास में है और दूसरा एक ऋषि के आश्रम में है। नेक्स्ट हम देखते हैं, डेज पास्ट एंड द बेबी बर्ड्स बिकेम बिग बर्ड्स। दिन गुजरते गए और वो जो छोटे छोटे बच्चे थे अब वो बड़े पक्षी बन चुके थे। One day, एक दिन, the king of the country came to the forest to hunt. हंट मतलब शिकार खेलने के लिए एक दिन उस देश का जो राजा है वो जंगल में आया। He saw a deer and rode after it. Ride की जो सेकंड फॉर्म है वो है rode. So उसने एक हिरन को देखा और उसके पीछे अपना घोड़ा जो है वो दौड़ाने लगा। It ran deep into the forest, followed by the king. अब जो डियर है वो राजा से भागकर घने जंगलों में चला गया और राजा भी उसका पीछा करते हुए घने जंगलों में चले गए। Soon the king lost his way. और जल्दी ही राजा ने जो है अपने रास्ता खो दिया, इट मीन्स वो भटक गए। And didn't know where he was. और वो समझ नहीं सके कि वो कहाँ पर थे। He rode on for a long time. काफ़ी देर तक वो क्या करते रहे? उस घोड़े पर बैठकर फॉरेस्ट में घूमते रहे। Till he came to the other side of the forest. और जब तक कि वो फॉरेस्ट के दूसरे किनारे पर दूसरी साइड में नहीं पहुंच गए। Very tired by now मतलब अब तक वो बहुत ज़्यादा थक चुके थे। He was very much tired. बिकॉज कॉन्स्टेंटली वो क्या कर रहे थे? घोड़े पर रॉड कर रहे थे। He got off his horse and sat down under a tree that stood near a cave. So he got off his horse. वो अपने घोड़े से उतरे and sat down और बैठ गए under a tree, एक पेड़ के नीचे, that stood near a cave, जो कि एक गुफा के पास में था। Suddenly he heard a voice cry out. अचानक से जब वो रेस्ट करने के लिए बैठा हुआ था वो एक आवाज़ सुनता है, कोई ज़ोर ज़ोर से क्राई कर रहा है, चिल्ला रहा है। Quick, hurry up, there is someone under the tree. Come and take his jewels and his horse. Hurry or else he will slip away. The king was amazed. तो आवाज़ क्या आती है बर्ड की कि क्विक, जल्दी करो, हरी अप, जल्दी करो, देर इज समवन अंडर द ट्री, कोई जो है पेड़ के नीचे है। कम एंड टेक हिज ज्वेल्स एंड हिज हॉर्स, आओ उसका घोड़ा चुरा लो उससे, उसके ज्वेल्स उसने जो पहन रखे हैं ऑर्नामेंट्स वो उससे चुरा लो। हरी, जल्दी करो, और एल्स ही विल स्लिप अवे, नहीं तो ये यहाँ से भी भाग जाएगा। द किंग वॉज अमेज्ड, ऐसी बात सुनकर राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ। He looked up and saw a big brown bird on the tree under he was sitting. उसने ऊपर की तरफ देखा राजा ने, और क्या देखा कि एक बड़ा ब्राउन कलर का बर्ड जो है वो उस ट्री के ऊपर बैठा हुआ है जिसके नीचे राजा बैठा हुआ था। He also heard faint noises issuing from the cave. और faint noises मतलब दूर से जब हम किसी की आवाज़ को सुनते हैं तो केव से उसे जो है थोड़ी थोड़ी धीमी धीमी आवाज़ें जो है वो सुनाई दे रही थी। He quickly got onto his horse and rode away as fast as he could. वो जल्दी से अपने घोड़े पर बैठा और उस केव से दूर चला गया जितनी दूर वो जा सकता था। The king was amazed to hear a similar voice again. राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ, एक बार फिर से उसने वही सिमिलर आवाज़ सुनी थी। He came to know the bird's true story. अब राजा को इस सिचुएशन में पता चलेगा कि दोनों बर्ड्स की रियल स्टोरी क्या थी। He met the ऋषि who explained the behavior of each bird. और अब राजा एक ऋषि से मिलेंगे जो कि दोनों बर्ड्स का जो बिहेवियर है उसे राजा को एक्सप्लेन करेंगे। सो दिस इज़ इट फॉर टुडे। नेक्स्ट सेशन में हम लोग इसे आगे कंटिन्यू करेंगे। थैंक यू एवरीवन।